घिसल पट्टी। ब्रो घिसल पट्टी। मेरा घिसल पट्टी। हाँ ओहो गंदा है, कहाँ बैठकर पढ़ूं? ब्रो चटाई। हाँ चटाई में बैठकर पढ़ता हूँ। ए फॉर एप्पल, बी फॉर बॉय। सामान रखा गया। हाँ अरे यार गेट नहीं है, बहुत कीमती सामान है, चोरी हो जाएगा, कैसे करूँ? गेट। चाइना गेट। हाँ, ताला लग गया, अब चोरी नहीं होगा। ब्रो